एक प्यारे से गांव में मीना नाम की बच्ची रहती थी। उसके पास एक बहुत शरारती बिल्ली थी। बिल्ली रोज दूध चुरा लेती, ऊन के गोले उलझा देती और कभी कभी रसोई में कूद जाती। एक दिन मीना ने सोचा, आज मैं इसे सबक सिखाऊंगी। उसने चुपके से अपनी बिल्ली के मुंह पर काली स्याही से कुछ लकीरें बना दी। अब बिल्ली सच में दाढ़ी वाले अंकल जैसी लग रही थी। जब बिल्ली आईने के सामने पहुंची तो खुद को देखकर डर गई। वह सोचने लगी, अरे ये नया बिल्ली अंकल कौन है। और म्याऊं म्याऊं करती पूरे घर में भागने लगी। मीना और उसके दोस्त हौंस हौंस कर लौटपोट हो गए। घर वाले बोले, अरे भाई, अब हमारी बिल्ली तो गांव का सबसे स्टाइलिश अंकल बन गई है।